मेरा पोर्टफोलियो आज के दिन करीबन 16-17% डाउन है और मेरे तो पोर्टफोलियो की वैल्यू बहुत बड़ी है। मतलब मैं दिन खोलता हूं कभी ना, तो कभी मेरा म्यूचुअल फंड 3 लाख रुपए डाउन होता है, 5 लाख डाउन होता है, 6 लाख डाउन होता है। ठीक है, नो प्रॉब्लम, ये तो टाइम है खरीदने का। और जब हम 5 साल बाद देखेंगे तो ये नंबर डबल हो चुका होगा। तो मैं ना ये शॉर्ट टर्म झटकों से फटकों से क्यों नहीं डरता? क्योंकि मेरा बेसिक सेट है, मेरी खर्चे नियंत्रित है, मेरे पास जो अपॉर्चुनिटी कैपिटल होता है मैं इन्वेस्ट कर देता हूं।